जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था जिसका नाम था टीको। वो इतना छोटा था कि चींटियां भी उसे देखकर हंस पड़ती थीं। एक दिन टीको को जरा सी ठंड लग गई। उसकी सूंड हिली, आंखें मिचकी, और फिर आई एक जोरदार छींक। आय आय आच्छू! सारी पेड़ों पर लटकती बंदर तोली नीचे गिर पड़ी, हंसते हुए। बंदर बोले, वाह टीको, ये तो थी जंगल की सबसे बड़ी छींक। अब टीको सिर्फ सबसे छोटा हाथी नहीं था, वो बन गया जंगल का छींक चैंपियन।